हाय दोस्तों, मैं डॉक्टर नूरुल। मेरे कोलकाता होम्योपैथिक टिप्स के एडवांस होम्योपैथी में आप सबों का स्वागत है, वेलकम है। दोस्तों, मैं आज एजमा का डिस्कशन और उनका एक्सप्लेन आप सबों के सामने लेके आया हूँ। दोस्तों, ये एजमा बहुत ही कॉमन और बहुत ही तकलीफदा प्रॉब्लम है, स्पेशली बच्चों में और ओल्ड एज में ज़्यादा देखा जाता है। दोस्तों, एजमा इनका मेनली कारण होता है स्मोकिंग या पान मसाला या इरेगुलर फूडिंग, स्पाइसी फूड, टाइम टेबल खाना पीना नहीं करना, जिसके कारण से ये मेनली ज़्यादा होता है। दोस्तों, इनका सिम्टम होता है व्हिस्लिंग साउंड। सीने में अगर हम स्थितों से देखें तो ये साए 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 सीटी की तरह आवाज़ होता है। ये सोने के बाद या कभी कभी अगर पेशेंट सांस ले तो ऐसे भी सुनाई देता है। दोस्तों, इसमें बलगम निकलता है, इसमें पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होता है, ब्रीथिंग डिस्ट्रेस होता है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होता है। थोड़ा सा चलने पर पेशेंट चल नहीं पाता है, फिर बैठ जाना तो पड़ता है, फिर थोड़ी देर बाद फिर चलना पड़ता है। अगर थोड़ा सा चले पेशेंट का तो सांस फूल जाता है। इसका ब्रीथिंग में बहुत सारे प्रॉब्लम होता है। ये रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होने के कारण से होता है। तो दोस्तों, इनका होम्योपैथिक बहुत ही एक्सीलेंट ट्रीटमेंट होता है, जिसका यूज करने से, इस्तेमाल से हमारा एजमा का प्रॉब्लम बिल्कुल क्लियर हो जाता है। बहुत ही इफ़ेक्टिव है एजमा के प्रॉब्लम के लिए। अगर हमेशा खांसी आपका लगा हुआ रहे, गले में लगता है कोई चीज़ अटक रहा हो, नाक से आपका पानी निकल रहा हो, खांसते खांसते पेशेंट लगता है दम निकल जाएगा, ऐसे कंडीशन में आर्सेनिक एल्बम 30 4 बूंद दिन में 3 मरतबा करके अगर कुछ दिन लिया जाए तो बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट देता है। दोस्तों, इनके लिए आयोडीएम एक बहुत ही एक्सीलेंट मेडिसिन होता है। अंदर सांस लेने में बहुत सारे प्रॉब्लम्स होता है, ऐसे कंडीशन में आयोडीएम बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही अच्छा रिजल्ट करता है। दोस्तों, अगर गले में हमारा लगता है कोई चीज़ अटका हुआ है, कोई चीज़ अटक जाता है, खुशखुशी मालूम होता है, तो ऐसे कंडीशन में स्पॉन्ज या 30 4 बूंद दिन में 2 मरतबा या 3 मरतबा कुछ दिन लिया जाए तो बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट देता है। तो अगर मेरा ये छोटा सा वीडियो आप सबको अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव मालूम हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और राइट साइड ऊपर वाले बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हर अपडेट आपको मिलता रहे। शेयर करें, लाइक करें, कमेंट में ज़रूर करें। अब तक के लिए इतना ही। फिर अगले एक ऐसा ही वीडियो में आप सबों से ज़रूर मिलेंगे। जय हिंद, खुदा हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।